तो गाइस आज अपन चेक करने वाले हैं H2 क्या एक्चुअल में S1000 RR से बेटर साउंड करती है, ज्यादा साउंड करती है। तो एक काम करते हैं, डीवी मीटर पे एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो इसको हम डीवी मीटर को चेक करेंगे ना इतना दूर से। ये देखो हमने इतनी ही दूर से चेक किया था हर बार। राम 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 128.5 ये